हेलो एवरीवन। तो बदलते मौसम में बच्चे अक्सर बीमार पड़ जाते हैं, तो मेरे बच्चों का भी कुछ यही हाल था। तो इनके लिए कुछ बना रही थी, तो सोचा आपके साथ भी शेयर करूं। यहाँ पर मैंने 1 गिलास दूध लिया था, जिसको अच्छे से बॉईल कर लिया। बॉईल आने के बाद में उसमें मैंने डाले हैं खारी के टुकड़े छोटे छोटे से, डाली है 1 पिंच हल्दी और 1 पिंच काली मिर्च। ये सारी चीज़ें डाल के अच्छे से बॉईल कर लेना है हमको, जब तक कि वो 1 गिलास दूध आधा गिलास रह जाए। उसके बाद में हमने दूध को अच्छे से ठंडा करके उसमें मैंने यहाँ पे 1 चम्मच गुड़ पाउडर मिला लिया है। और गुड़ पाउडर मिलाने के बाद ठंडा करके मैंने अपने बच्चों को पिलाया। उनको तो काफ़ी फ़र्क लगा, मतलब सर्दी वगैरह ठीक हो गई। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने बच्चों के लिए। बाय बाय।